अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। यकीनन ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी और आपके इल्म और हुनर में बहुत इजाफा करेगी, इसलिए शुरू से आखिर तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। वाट का डीसी 12 वोल्ट से 220 वोल्ट कार पावर इन्वर्टर है और इसके अंदर जो फॉल्ट मैंने चेक किया था, इसके आउटपुट साइड के मॉसफेट और इनपुट साइड के मॉसफेट जो हैं ये ख़राब थे। इसको मैंने ओपन किया, इसके पार्ट्स बाहर निकाले और ये पार्ट्स आपको नज़र आ रहे हैं जो ख़राब थे। ये मॉसफेट जो हैं ये इसके एसी साइड के मॉसफेट हैं और ये इनपुट साइड के मॉसफेट हैं, मतलब डीसी साइड के मॉसफेट हैं। ये नए पार्ट्स हम उस वक्त तक नहीं लगाते जब तक हम इसकी ड्राइव जो है उसको रेडी नहीं कर लेते। ये ड्राइव हम कैसे चेक करेंगे, इसके वोल्टेज हम चेक करेंगे, ये सारा कुछ मैं आपको अभी बताता हूँ। इसके लिए हम मीटर इस्तेमाल करेंगे, मीटर की मदद से हम इसके जो हैं वोल्टेज वो चेक करेंगे और जो डिफेक्टिव पार्ट्स हैं वो मैं आपको चेक करवाऊँगा, क्योंकि इसके मैंने जो डिफेक्टिव पार्ट्स थे वो मैंने रिप्लेस कर लिए हैं। अगर वो पार्ट्स वगैरह रिप्लेस करते हुए बनाते तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जानी थी। चलें मैं आपको इसके ड्राइव को वोल्टेज चेक करवाता हूँ। ये वोल्टेज कितने होने चाहिए, वो वोल्टेज हमारे उतने होंगे जितने हमारी रिक्वायरमेंट है और उसके बाद हम इसके अंदर मॉसफेट लगाएंगे। अगर हम वो वोल्टेज चेक किए बगैर मॉसफेट लगा देंगे तो हमारे मॉसफेट जो है वो दोबारा फिर ख़राब हो जाएंगे, क्योंकि हमारी गेटों की जब तक सप्लाई वोल्टेज बराबर नहीं होंगे, हमारी गेटिंग बराबर या उनकी बाइसिंग बराबर नहीं होगी तो हमारे पार्ट्स दोबारा ख़राब होते रहेंगे। मैं आपको वोल्टेज चेक करवाता हूँ। ये हमने इसको सप्लाई भी दे दी है डीसी 12 वोल्ट और यहाँ से हम इसको ऑन करेंगे। ये ऑन हमने कर दिया है। मैं आपको इसके गेट और मीटर के वोल्टेज जो हैं वो चेक करवाता हूँ। ये हमने लगा दी, ये 5.8 वोल्ट आ रहे हैं। ये तकरीबन 5 वोल्ट जो होते हैं 5.8 वोल्ट हो जाएं। ये तकरीबन वोल्टेज हमारे एक चीज़ है कि ये वोल्टेज हमारे जो हैं ये बराबर होने चाहिए। ये वोल्टेज जो है ये देखें, जहाँ से भी चेक करेंगे वोल्टेज को, ये वोल्टेज हमारे बिल्कुल बराबर होने चाहिए। ये देखिए, हर जगह से हम चेक करें ये वोल्टेज हमारे बिल्कुल बराबर हैं। अगर ये वोल्टेज हमारे बराबर नहीं आते तो फिर क्या वजह हो सकती है। फिर इसका ये TL 494 लगा हुआ है, इसके साथ ये ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं PNP और NPN। ये ट्रांजिस्टर जो हैं ये चेक करवाता हूँ आपको मैं। ये दो का पेयर लगा हुआ है, ये ट्रांजिस्टर ख़राब हो सकते हैं। ये हमारा TL 494 लगा, इसके साथ रेजिस्टेंस से लगी, कोई रेजिस्टेंस ख़राब हो सकती है। और इसके अलावा ये डायोड लगे, कोई डायोड शॉर्ट हो सकता है। या अगर बिल्कुल सप्लाई हमारी नहीं बन रही तो इसका मतलब ये कि जो ये 7805 लगा है ये हमारा 7805 शॉर्ट हो चुका है या ये ओपन हो चुका है। ये वजूहात हो सकती हैं। अगर हमारे डीसी के वोल्टेज बराबर हैं उसके बाद हम इसके जो हैं मॉसफेट वो लगाएंगे। मॉसफेट लगाने से पहले हम इसकी जो आउटपुट साइड है, एसी साइड है, उसके जो मॉसफेट जहाँ लगने हैं उसके वोल्टेज जो हैं उनको भी हम एक दफ़ा चेक कर सकते हैं। ये वोल्टेज जो हैं ये भी मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये हमने प्रॉब लगा दी है, ये देखें यहाँ पे 7 वोल्ट आ रहे हैं और ऐसे ही इस साइड पे भी 6.1 वोल्ट 2 वोल्ट होते हैं। एक साइड पे 7 वोल्ट होते हैं और एक साइड पे इसके 6 वोल्ट होते हैं। ये देखें यहाँ पे 6 वोल्ट हैं, 6.2 वोल्ट, और यहाँ पे होंगे हमारे 7 वोल्ट। ये देखें हमारे 7 वोल्ट बराबर। इसका मतलब ये है कि हमारी इनपुट साइड और आउटपुट साइड के वोल्टेज बिल्कुल बराबर हैं। सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, हम इसके जो इनपुट साइड के मॉसफेट उनको लगाएंगे। आउटपुट साइड के मॉसफेट हम उस वक्त तक नहीं लगाएंगे जब तक हमारे ये जो मेन कैपेसिटर हैं, ये DC कैपेसिटर जो हैं ये 450 वोल्ट के कैपेसिटर होते हैं, 120 UF 450 वोल्ट। इन कैपेसिटर पे 300 350 वोल्ट DC बन जाएगा, तभी हम इसके इन्वर्टर पोर्शन जो है इसका आउटपुट साइड जो है AC साइड उसके अंदर मॉसफेट लगाएंगे। चले जी हम सबसे पहले इसके इनपुट साइड के मॉसफेट जो हैं उनको बराबर करते हैं। ये सप्लाई हम यहाँ से बंद कर देंगे, ये हम यहाँ से उतार देते हैं। ये करने के बाद एक दफ़ा आपने फिर ऑन करना ताकि इसके कैपेसिटर अच्छी तरह डिस्चार्ज हो जाएं। ये देखें ये B पानी चाहिए, ये देखें ये इसके कैपेसिटर डिस्चार्ज हो चुके हैं।
चलें जी हम इसके अंदर इनपुट साइड को मॉसफेट लगाते हैं। दोस्तों इसके इनपुट साइड के मॉसफेट हमने 8 जो ख़राब थे वो 8 के हमने 8 रिप्लेस कर दिए हैं। ये इसकी आउटपुट साइड है और ये वाले जो पॉइंट 1, 2 और ये वाला 3, ये 3 इसके कैपेसिटर लगे हुए हैं 120 UF 450 वोल्ट में। अभी हम चेक करेंगे इन कैपेसिटर्स के ऊपर 350 वोल्ट आ रहा है एक, और उसके बाद ये साइड वाला जो मॉसफेट इस पर 10 वोल्ट होने चाहिए और दरमियान वाले जो हैं उन पे 2-2 वोल्ट होने चाहिए। साइडों वाले इस पे और इस पे 10 वोल्ट और दरमियान वाले इस पे गेट से सोर्स जो है ये हमारे 2-2 वोल्ट होने चाहिए। चलिए हम इसकी पावर ऑन करते हैं। ये देखिए हमने इसकी पावर ऑन कर दी है। अभी हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे। ये और उसके बाद ये देखिए ये 353 वोल्ट बन रहे हैं। इसका मतलब हमारी इनपुट साइड बिल्कुल ओके है और हमारी आउटपुट साइड जो है उस पर वोल्टेज आ गए हैं 350 वोल्ट कैपेसिटर्स पे। अभी हम इसका जो गेट और सोर्स है उसके वोल्टेज चेक करते हैं। ये हम प्रॉब यहाँ पे लगाएंगे। गेट और सोर्स पे हमने प्रॉब लगाई है, ये देखें 10 वोल्ट आ रहे हैं। ऐसे ही हम ये प्रॉब आगे लगाएंगे और यहाँ पे देखें 1.9 और 2 वोल्ट 2 वोल्ट और या 1.9 वोल्ट आएंगे। ऐसे ही ये वोल्टेज जो है हमारे आगे जो साइड उस पे आएंगे। ये देखें यहाँ पे हम लगा रहे हैं प्रॉब और ये देखें ये 2 वोल्ट आ गए और ये जैसे देखिए ऐसे ये वाले जो पॉइंट हैं यहाँ पे आपके होने चाहिए 10 वोल्ट। यहाँ पे 10 वोल्ट होने चाहिए। ये देखें यहाँ पे 10 वोल्ट आ गए। इसका मतलब ये है कि हमारी इनपुट साइड वो भी क्लियर है, हमारी आउटपुट साइड वो भी क्लियर है। अभी हम इसकी पावर ऑफ़ करेंगे। पावर ऑफ़ करने के बाद हम इसके बाद AC साइड और या आउटपुट साइड के जो मॉसफेट हैं वो हम लगाएंगे और उसके बाद हम इसको चेक करते हैं। चलिए जी इसके आउटपुट साइड के मॉसफेट जो हैं वो लगाते हैं। दोस्तों हमने इसके आउटपुट साइड के मॉसफेट जो हैं वो भी न्यू लगा दिए हैं। अभी हम इसको चेक करेंगे। ये देखें ये आउटपुट पे 224 वोल्ट आ गए हैं। आउटपुट वोल्टेज आपको चेक करवा दिए हैं। अभी हम इसकी फ़िटिंग करेंगे, इसके डिस्प्ले को चेक करेंगे। ये डिस्प्ले हमारा जो है ये लगाएंगे और उसके बाद फ़िटिंग करने के बाद इसके साथ आउटपुट के साथ लोड लगाएंगे। लोड मैं आपको चेक करवाता हूँ। इसकी सबसे पहले फ़िटिंग करते हैं। ये दोस्तों इन्वर्टर की फ़िटिंग हमने कर ली है। ये DC हमने इसको सप्लाई दे दी है। ये हम इसके साथ लोड लगाते हैं और यहाँ से ऑन करते हैं इसको। ये देखें ये लोड चल गया इस पर। जी मैं उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।